और ये देख सकते हैं यहाँ सभी लोग अपने एक दूसरे फ़ोटो खींच रहे हैं, आप लोग देख सकते हैं। और हम आए थे घूमने के लिए और ये नज़ारा और ये टावर देख सकते हैं क्या कुछ नज़ारा है। बहुत सारे आप लोग को दिखा दिए फ्रेंड, आप लोग जाकर के हमारी वीडियो पे देखिए और चैनल के लाइक कमेंट शेयर कर सकते हैं। इधर का देखिए, इधर का भी लुक बहुत अच्छा और इधर का देखिए, इधर का भी लुक बहुत अच्छा। और इधर पीछे जो वाइट वाइट है वो पानी का नज़ारा है, झील सब है। और इधर का नज़ारा देखिए। चलिए चलते हैं, बाय बाय फ्रेंड। बहुत सारे वीडियो बना लिए, आप लोग जाकर के हमारे चैनल पे लाइक कमेंट शेयर करिए, चैनल पे जुड़े रहिएगा ताकि और नेक्स्ट वीडियो बनाएंगे।